आवाज दादी को आ रही है सुबह से इसकी। देखो गाइस, जिगर मुझे पानी ला कर दे बेटा, इसकी आ रही मुझे। ठीक है, चलो अब दादी को पानी देंगे। चलो चलो पी लेता हूँ। दादी लो। जिगर रख के आओ गिलास, पानी पी लिया मैंने, इसकी भी बंद हो जाएगी मेरी। कोई याद कर रहा है, कोई याद कर रहा है मुझे, इसलिए अरे इसकी दादी आई मैं है बताता मुझे। हूँ सही मामला। देखो हमारे लंग्स के नीचे और पेट के बीच में एक डायफ्राम नाम की मसल होती है। वो सांस लेने में मदद करती है, वो ऊपर नीचे होती है ताकि हम हमारे लंग्स में हमें सांस लेने के लिए हवा भर सके। और या हम बहुत जल्दी खाना ठूसते हैं, या इतना ही खाना ठूस लेते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती। तो डायफ्राम नाम की जो मसल बताई थी वो बहुत तेज ऊपर नीचे होने लग जाती है और इसलिए हमें हिचकी आती है। समझ गई दादी? अब पानी पी लेता हूँ थोड़ा। और गाइस आज मैंने एप्पल की ड्राइंग की थी, ये देखो। तो दादी तो कहती कोई याद कर रहा था उन्हें। और ये देखो मैंगो के लिए मेरे पास कलर बताओ। मुझे तो इसकी इसलिए आ रही है, कोई याद कर रहा है मुझे। नहीं दादी, इसलिए नहीं आती। पहले भी आता हूँ मैं। गाइस मैं आ चुका हूँ अभी। और गाइस अभी हम ढूंढते हैं येलो कलर, स्केच वाला नहीं, सॉरी पेंसिल वाले। काम करता है गाइस। ये तो है येलो, येलो ना। अरे इससे कोई बात नहीं, पेंसिल वाला मैं बाद में ले आऊंगी ना। इससे गाइस इससे पीछे वाला पेज भी खराब हो जाता है। चलो कोई बात नहीं, आज इसी से कर लो, कल मैं डिब्बी लेके आऊंगी पूरी। ग्रीन मैंगो बना दो, ऑरेंज करके ग्रीन बना फिर दो, उसमें उसको बना देंगे दूसरा मैंगो और कलर। ग्रीन से कर दो। बोलते रहो उसमें। और गाइस ऑरेंज भी ठीक है, मैंगो में ऑरेंज से भी ये बन वाला जाता है। ऑरेंज नहीं करना मुझे, शेड कर देता हूँ। आइडिया है मस्त। गाइस मैं शेड कर देता हूँ, फिर लगेगा एक कच्चा आम है। और जब दादी डिब्बी लाएंगी पूरी, तब मैं येलो कलर निकालूंगा और थोड़ा कर भी दूंगा इसमें। गाइस एंगल से करना चाहिए हमें नाप के। और गाइस हमें पहले ये बनाना चाहिए, ऐसे बॉर्डर सा, मतलब पहले लाइन के आगे कलर करना चाहिए ताकि कलर बाहर ना निकले। और सब्सक्राइब जरूर करना और लाइक भी। जल्दी से कंप्लीट कर दो। और गाइस जल्दी से इसे कंप्लीट करते हैं, फिर मुझे कुंफू के लिए भी जाना है ना डैडी? कुंफू के लिए जाता हूँ गाइस मैं आपसे। जुकाम इतना हो रहा, बड़े टप में नाता है। हाँ गाइस दादी सही बोलती है। फिनिश करो जल्दी। पूरा भी ग्रीन कर दूँ? नहीं बस दिखा दो। हल्का हल्का अब रबड़ गाइस ये देखो दिखा दो। ऐसे ग्रीन करते हैं। लाइक सब्सक्राइब थैंक यू करके फिनिश करो। गाइस लाइक, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।